ये हमारे गांव तक्कीपुर के हैं राजकिशोर प्रसाद। ठीक है, ये देखिए अलग अलग म्यूजिक निकालते हैं अपने मुंह से और इनके सारे लोग मतलब कि कलाकार के कायल हैं यहाँ पे लोग। और कैसे सारे लोग मतलब एंजॉय कर रहे हैं आप देखिए, समझे। अभी अपना प्रदर्शन करेंगे अपने कला का। स्टार्ट कीजिए। गमो फूलेला आगे। हाँ तोरे देखी के हाँ अब गाय भाई से रोड चले ना और दूसर कुछ का ना गला हाँ।